तो दोस्तों जेल के कैदियों को देख के आपकी भी आंखों से आंसू रुक जाएंगे। देखो, चलिए शुरू करते हैं। जेल में कैदियों की हालत। अब तो जेल से भी ब्लॉगिंग होने लगी। वैसे कौन सा जेल है पता नहीं। और भाई तेरे सामने ये प्लेट क्यों पड़ी है? किसी ने फेंक के मारी क्या मुंह पे? और भाई हमें पहले से पता है दाल में कुछ तो काला है, बल्कि पूरी की पूरी दाल ही काली है। अरे कहना क्या चाहते हो? सब्सक्राइब कर लो, बता रहा हूँ कि ये जेल नहीं है भाई, कुछ तो छुपा रहा है हमसे। कुछ समझे दया?